जो लड़कियां सिंगल रहना पसंद करती है और बहुत सारे लड़के उन्हें प्रपोज भी करते हैं उसके बाद भी, तो उनका नेचर कुछ ऐसा होता है। वो प्यार से ज्यादा अपने करियर पे फोकस करती हैं, लड़कों को मना करती हैं। वो इसका मतलब ये नहीं कि वो एटीट्यूड दिखाती हैं, बल्कि उन्हें ज्यादा टेंशन है अपने करियर को लेकर, उस पर ज्यादा फोकस करती हैं। सेल्फ लव, वो खुद से प्यार करती हैं। वो शीशे के सामने खड़े होकर बात करना ज्यादा पसंद करती हैं खुद से, बल्कि किसी लड़के के मुकाबले। म्यूजिक से, मेकअप से, खुद को अच्छा ड्रेसअप करने पे ज्यादा फोकस रहता है उनका। ये ज्यादातर अपनी मम्मी के साथ बहुत ज्यादा ओपन रहती है, अपने दिल की सारी बातें कहे बिना रात को इन्हें शांति से नींद नहीं आती। जब इनका कोई मेल बेस्ट फ्रेंड होता है जिससे वो सारी दिल की बातें शेयर कर सकती है, तो इन्हें किसी और लड़के की जरूरत क्यों है।